यार ये फ्रिज कितना छोटा है, हम बड़े वाला लेने चलते हैं ना। हाँ हाँ, नई फ्रिज के लिए तो मैं साइज नाप रहा हूँ अभी। अच्छा फिर हम नया फ्रिज लेने जा रहे हैं, कौन सा लेने जाएंगे बता बता। वो तो वही जाके देखेंगे, लेकिन बता कलर कौन सा लेना हम है? ना ब्लैक लेते हैं, हमारी किचन से मैच करेगा। हाँ सही कह रही है, यहाँ पे भी ब्लैक और यहाँ पे भी ब्लैक। चल चलते हैं। ठीक है चलो। आजा पहुँच गए, हम यहाँ से लेंगे हम अपना फ्रिज। अरे वाह है ना मस्त। यार, यहाँ तो टीवी भी है, वॉशिंग मशीन भी है, हम यहाँ से सारी चीजें लेंगे, बहुत मजा आएगा। अरे ओ, पहले तू फ्रिज पे कॉन्सेंट्रेट कर, ढूंढूं? अच्छा फिर मैं पिंक कलर का फ्रिज ढूंढती हूँ। अरे ओ, पिंक लेना अपने